अरे बाप रे बाप, ये लॉलीपॉप तो बहुत स्वादिष्ट लग रही है। चलो अब जल्दी से घर जाकर इसे खा लेती हूँ। अरे अरे माँ, ये क्या हो गया? ये लॉलीपॉप तो मुझसे नीचे बर्फ में गिरकर गायब ही हो गई, लेकिन आखिर ये गई कहाँ? चलो अब इसे जल्दी से इस बेलचे की मदद से ढूंढती हूँ। सबसे पहले यहाँ खोती हूँ। अरे बाप रे बाप, ये क्या? यहाँ तो कुछ और ही निकल आया। चलो अब इसके अंदर देती हूँ, इसमें कुछ है या नहीं। अरे बाप रे बाप, ये तो खाली है। चलो अब जल्दी से यहाँ ढूंढती हूँ। अरे अरे माँ, ये तो कोई और जेली निकल आई। चलो अब आखिरी बार यहाँ खोदती हूँ, शायद इस बार मिल जाए। अरे बाप रे बाप, ये तो नूडल्स का खाली पैकेट निकल आया। अरे अगर मेरी लॉलीपॉप यहाँ नहीं मिली, आखिर गई कहाँ? अरे बाप रे बाप, ये क्या? यहाँ तो कुछ चीजें पड़ी हैं। चलो अब जल्दी से इन्हें खोद कर देती हूँ। अरे बाप रे बाप, ये क्या? ये तो सब मेरी वाली जैसी ही लॉलीपॉप है। चलो अब इन्हें एक एक करके उठाकर अपने घर ले जाती हूँ। आज तो मेरी लॉटरी लग गई।